हाय गाइस, आज हम जा रहे हैं सीहोर के गणेश मंदिर। हम ब्रेक के लिए रुके और हम खाएंगे पोहा। अभी मैं और दादी यहाँ पर खड़े हैं और फिर हम जाएंगे वापस घर। अभी हमने खाई यहाँ की फेमस कचौड़ी सीहोर की। ये है ये यहाँ बहुत अच्छी कचौड़ी मिलती है। खाना सब जहां में ख्वाबों के परिंदे। ओहो शामें मलंग सी, रातें सुरंग सी, बागी उड़ान पे ही ना जाने क्यों इलाही मेरा जी आए आए, इलाही मेरा जी आए आए। अभी हम जा रहे हैं नीचे, यहाँ पर है नदी और हम जाएंगे वहाँ। पापा ने अपना बिस्तर देख लिया है और अब पापा यहीं बैठेंगे।